दोस्तों गुड मॉर्निंग। मैं डॉक्टर बरजीस। कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं कि आप ठीक होंगे। दोस्तों आज मैं आपको अपने चैनल में खुशामदीद करता हूं। दोस्तों आजकल पाकिस्तान लाहौर में, पाकिस्तान और इंडिया में बहुत ज़्यादा पोल्यूशन फैली हुई है। पोल्यूशन की वजह से दोस्तों जब हम सुबह उठते हैं, सुबह उठने के बाद दोस्तों जब हम रेडी होते हैं, रेडी होने के बाद दोस्तों जब हम घर से निकलते हैं, तो दोस्तों जब हम बहुत स्पीड से बाइक चला रहे होते हैं, दोस्तों जब हम खुले माहौल में चल रहे होते हैं, तो चलने के दौरान दोस्तों हमारी जो सी हवा जो सी दोस्तों जब हम सांस लेते हैं खुली हवा में, तो दोस्तों हम कार्बन डाइऑक्साइड बाहर खारिज करते हैं और ऑक्सीजन दोस्तों जब हम अंदर लेते हैं, सांस जब हम ले रहे होते हैं, तो दोस्तों उस दौरान जो सा है दोस्तों हमें बहुत ज़्यादा, जब हम सांस लेते हैं तो दोस्तों जो सी सांस के दौरान दोस्तों बहुत ज़्यादा पोल्यूशन जब हमारे दोस्तों लंग्स के अंदर जा रही होती है, फेफड़ों के अंदर जा रही होती है, और साथ ही साथ दोस्तों हमारी जो सी नोज़ है उसमें बहुत ज़्यादा इचिंग होना शुरू हो जाती है, और साथ ही साथ दोस्तों हमें बहुत ज़्यादा कफ होना शुरू हो जाती है। हमारी जो सी कफ है थोड़ी थोड़ी करके आस्ता आस्ता करके आना स्टार्ट होती है, हमें बहुत ज़्यादा कफ होती है। हमारी जो सी कफ है वो ख़त्म नहीं हो रही होती, और साथ ही साथ दोस्तों हमारी नोज़ में इचिंग जो सी ख़त्म नहीं हो रही होती। तो दोस्तों इसके लिए आज मैं आपको होम्योपैथिक की एक बहुत अच्छी मेडिसिन एंटियम टार्ट के बारे में बताऊंगा। दोस्तों आपने होम्योपैथिक मेडिसिन एंटियम टार्ट को 2 पोटेंसी में सुबह शाम खाली पेट 2 कतरे डायरेक्ट टंग 4 से 5 दिन लाजमी यूज़ करने हैं। अगर आपको इससे आराम लगे, रिलीफ मिले, तो आपने इसको आगे भी कंटिन्यू करना है। दोस्तों जिन व्यूवर्स को मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो ज़रूर लाइक कीजिएगा। दोस्तों जिन व्यूवर्स ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन हिट का बटन लाजमी दबाएं, वीडियोस को डेली वॉच करें। अल्लाह हाफिज़।